ये 6 ये कर लेना, बाकी इनको फिर छोड़ा ना, उसके बाद जो है दूसरे लड़के ले आना। नहीं सर जी, वो सारे हम खड़े हैं होते, ये जाके सफाई कर देंगे, ये भी सफाई है पूरा मिक्स करा के चलो अच्छा सही है। फिर 10 बजे छड़ांगा ठीक है। जितने खाने हो गए जरूरी हो गए छः चल अच्छा ठीक है ठीक है। फिर तो बोलने लगे फोन है। तो जवाब तो देवे ये बड़ी कर तो तू एक गल है चो करना। यार नाराज ना होया कर, मैं तो मजाक कर रहा हूँ। मजाक कर रहे हैं, मैं नाराज होकर की कर लेना। यार शुक्र है आकाश, यार अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हुआ है। मैं आपको बताऊंगा व्हाट्सएप पे या फिर बताऊंगा इंशाल्लाह। ठीक हो गया है, शुक्र है अल्लाह पाक का। आप बताओ कितना हुआ होगा, आप बताओ। आप अपना आइडिया बताओ, फिर मैं आपको बताता हूँ। नहीं यार, बहुत ज़्यादा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। रेट रेट जो है वो माशाल्लाह अच्छा लगा है, तो फिर क्योंकि मोर्टेलिटी भी इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो फिर भी माशाल्लाह अच्छा रह गया यार आपकी दुआओं से। यार आप शायद अपना बता रहे होंगे ना कि इंडियन 80,000 ऐसे ही है ना, क्योंकि यहाँ के पैसे में और इंडिया के पैसे में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क होता है। अब पाकिस्तान का 1 रुपया है और इंडियन जो है वो 3 रुपये है। अगर इंडियन के आपने जो है आइडिया से बताया तो फिर आप ठीक बता रहे हो, और पाकिस्तानी जो है वो 3.5 रुपये बनते हैं तकरीबन आजकल जो रेट चल रहा है। तो अगर आप इन्हीं को जो है वो 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो है फिर पूरे हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। जी जी ब्रदर, बिल्कुल सही बोला है, बिल्कुल सही बोला है। हमारे यहाँ यार महंगाई भी बहुत है, लेकिन शुक्र है अल्लाह का, फिर भी ये काफ़ी माशाल्लाह ये इनकम हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। हेलो आकाश, सॉरी यार वो एक कॉल आ गई थी जिसकी वजह से जो है ये लाइव सेशन थोड़ा सा मसला हुआ था। कॉल थी इस वजह से फिर ये डिस्कनेक्ट हुआ था।